कुछ यूट्यूबर वाले चाहते ही नहीं हैं कि वैकेंसी निकलें। जब देखो तो सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ी धज्जियाँ। अब हमारे यहाँ बीएड का एग्ज़ाम एंट्रेंस का था तो मीडिया वालों से ज़्यादा तो यूट्यूबर वाले थे, फ़ोटो खींच रहे हैं और उसमें जो है हर 2 घंटे के बाद अपलोड कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ी धज्जियाँ। हमने कहा एक मीडिया वालों से ज़्यादा तो यूट्यूबर वाले हैं। भाई सरकार चाह रही एग्ज़ाम कराना, ऊपर से ये कह रहे हैं यूट्यूबर जो है सोशल डिस्टेंसिंग उड़ी धज्जियाँ। अरे भैया तुम कौन हो? जब सरकार एग्ज़ाम कराना चाहती है, सरकार वैकेंसी निकाल लोगी। अब ये आरओ का जो है, आरओ का टाइपिंग टेस्ट आप देख लेना, बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। अब कारण क्या, अब ये बार बार ये लिखा है सोशल डिस्टेंसिंग उड़ी धज्जियाँ, तो ये चीज़ तो बहुत गलत है ना, डेट इज़ रॉन्ग। तो गलत बात है, यूट्यूबर को ऐसा नहीं करना चाहिए। मीडिया वाले दिखा नहीं रहे हैं। अरे भाई सरकार चाह रही है एग्ज़ाम कराना, कोरोना जो है पूरी तरीके से ख़त्म होने वाला है, जैसा भी है वो देख लेते हैं ना। तो हेलो गाइस, मैं डॉक्टर पंकज सिंह आपका स्वागत करता हूँ अपने कैरियर प्ले चैनल में। आज हम बात करेंगे जो है आरओ की टाइपिंग टेस्ट कब तक हो सकता है ना, और जो है टाइपिंग की टेस्ट की तैयारी कैसे करें, और एआरओ की नई भर्ती कब आएगी। इस प्रकार तैयारी करोगे तो ज़रूर सफल होगे। ठीक है, अब भैया कैसे तैयारी करेंगे सफल हो जाएंगे, वो उसके बारे में ट्रिक समझेंगे, है ना। अब इसकी जो है बहुत फंडा है, उसको समझते हैं क्या चक्कर है। ठीक है, और मैं हमेशा तो स्टूडेंट के पक्ष में रहता हूँ। मैं एक बात बताऊँ, स्टूडेंट के पक्ष में रहता हूँ कि मैं भी एक स्टूडेंट रह चुका हूँ। ठीक है, एक तरफ बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा हो रही है, ऊपर से ये कह रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग में उड़ी धज्जियाँ, तो बहुत मुझे अफसोस तो हुआ है। ठीक है, हमें जो है चाहते हैं जल्दी से जल्दी वैकेंसी निकलें और लोगों को रोज़गार मिले। ठीक है, तो हम देखते हैं इसमें क्या है कि रोज़ाना 1 घंटे टाइप करते रहो। ठीक है, अब हमें जो है ये नहीं देखना है कि मतलब कि भैया इसमें आरओ की टाइपिंग का टेस्ट का नोटिफिकेशन कब आएगा, डाउनलोड कब करेंगे, फिर प्रवेश पत्र कब आएगा, ये नहीं देखना है। हमें तो बस ये देखना है कि जो है मेरी बात को आप पूरी समझना और इस वीडियो को लास्ट तक देखना। देखो इसमें आपको जो लास्ट में जो चीज़ बताई जाएगी फिर आप देखना। रोज़ाना आपको 1 घंटे टाइपिंग करना, बस ये तो दिमाग से निकाल दीजिए कि भैया जो है इसका टाइपिंग आरओ का जो टाइपिंग टेस्ट जो है वो कब तक होगा, है ना। उसका जो एडमिट कार्ड कब आएगा वो तो आपको देखने को मिल ही जाएगा, पर आप तैयारी तो करो। मैंने ऐसे लड़के देखे हैं जो प्री में क्वालिफाइड टॉप पे हैं और फाइनल में बाहर हो गए मेरिट के अंदर, और पता चला जो कट ऑफ के नज़दीक थे उन्होंने टाइपिंग बहुत अच्छी तरीके से करी, बेस्ट तरीके से टाइपिंग करी और वो ही सक्सेसफुल हो गए लास्ट में जाके। तो फिर क्या कर लोगे तुम? तो ये चीज़ तो कह रहा हूँ कि रोज़ाना 1 घंटे टाइपिंग करते रहो। इसके बाद ये देखो जो चीज़ बता रहा हूँ मैं ये, इसके बाद ये दे रखा है कट ऑफ के नज़दीक वाले पास, कट ऑफ के नज़दीक वाले फाइनल एग्जाम में पास हो जाते हैं, और जो होते हैं प्री एग्ज़ाम वाले जो टॉप जो करते हैं वाले जो है वो एग्ज़ाम फाइनल एग्ज़ाम से बाहर हो जाते हैं। आप ग्रुप सी का ही ले लो, ये ग्रुप सी और ग्रुप डी का जो इसका जो एग्ज़ाम है, सॉरी इसमें हाई कोर्ट का, तो हाई कोर्ट में एग्ज़ाम में क्या होता है, ग्रुप सी मतलब ग्रुप सी में जो होता है टाइपिंग होती है, प्री एग्ज़ाम क्वालिफाइड कर लेते हैं, अच्छे नंबर होते हैं, और टाइपिंग में रह गए तो ये बाहर रह गए। और जिनका जो वो क्या कहते हैं, इनका जो टाइपिंग जो होती है जिसकी अच्छी होती है वो इस सिलेक्शन को पा लेते हैं। ठीक है, इसको तो पा लेते हैं। तो हम देखते हैं इसमें जो है प्री एग्ज़ाम से अच्छा स्कोर के बाद भी बच्चे रह जाते हैं। मतलब रीज़न क्या है इसके, बच्चे क्यों रह जाते हैं प्री एग्ज़ाम में, क्योंकि वो है टाइपिंग में ध्यान नहीं देते। टाइपिंग टेस्ट बहुत ज़रूरी होता है कि हमें जो है टाइपिंग के भी नंबर इसमें ऐड होते हैं, तो इसलिए टाइपिंग पे भी ध्यान देना चाहिए, बहुत ज़रूरी। ठीक है, जो है इसमें लिखा हुआ, क्योंकि टाइपिंग जो है टाइपिंग में ध्यान नहीं देते हैं, तो टाइपिंग में ध्यान देना चाहिए। इसके बाद प्री एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर करने के बावजूद भी वही बात है, अच्छा स्कोर कर रहे हैं प्री एग्ज़ाम में और जो है टाइपिंग में रह जाते हैं। इसके बाद जो है सबसे अच्छी टाइपिंग, अगर आप शुरुआत में टाइपिंग सीख रहे हैं या फिर टाइपिंग कर रहे हैं, तो आप सबसे अच्छी जो है बेस्ट वेबसाइट होती है वो होती है 10fastfinger.com। ठीक है, ये आप डाउनलोड कर लीजिए, गूगल से आपको मिल जाएगा। ये उनके लिए है जिन्होंने अभी जो है टाइपिंग टेस्ट जो शुरू किए हैं। अगर आपकी स्पीड जो है 45+ हो जाए, मतलब ये क्या है कि आपको जो है आपको ये डाउनलोड करना पड़ेगा 10fastfinger.com। ठीक है, इसमें क्या रहता है कि इसमें जो मैंने देखा ये गेम की तरह होता है, टाइपिंग बहुत अच्छी तरीके से सीख लेते हैं कि आप कितने की जो है वो सही हैं, कितने गलत हैं, कितने क्या, इसमें सब कुछ इसमें बताते हैं 10fastfinger में। जब आपकी इसमें 45+ हो जाए तो आप जो हो इसके बाद जो है 5-7 इसमें ऑर्डर जो है वो डेली टाइप कीजिए। ठीक है, इसमें जो आप बिल्कुल 5 से 7 ऑर्डर वो आप डेली टाइप कीजिए, क्योंकि जब आप आरओ बनते हैं ना तो उसमें भी कम से कम दिन भर में 5 से 7 6-7 आपको आराम से टाइप करने के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ थी इसके अंदर, है ना। और देख देते हैं इसके अंदर जो है इसमें जो एग्ज़ाम आपका क्रॉस फिर हो जाएगा। ठीक है, मतलब इसका मतलब क्या, 95 से जब आपकी स्पीड जब डेली आप टाइपिंग करोगे 5 से 7 ऑर्डर, है ना, तो ये आप जो हो यहाँ से कर सकते हैं 95 से 99 तक की आपकी जो है मार्क्स आप पा सकते हैं इसके अंदर टाइपिंग में। ठीक है, जैसा भी है। अब देख लेते हैं इसके अंदर हम ये, अब बात आती है कि ये जो ऑर्डर आपने कह तो दिया, कह देते हैं कि भैया इसमें से आप याद कर लियो फंडा क्या रहता है ना।
याद कर लियो। मतलब ये क्या रहता है कि आप जो आपको ऑर्डर कहाँ से डाउनलोड करने हैं, आपकी जो इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, वहाँ पर जाकर आपको जो ऑर्डर वो डाउनलोड करने हैं। अनलिमिटेड ऑर्डर पड़े हुए हैं वहाँ पर, जो है डाउनलोड कर लीजिए। और रोज़ाना जो है, रोज़ाना इसमें लिखा हुआ है कि रोज़ाना जो है आप जो इसमें जो ऑर्डर हैं वो 1 से, ये लिखा हो रोज़ाना 1 से 1.5 घंटे जो है ऑर्डर वो टाइप करिए। रोज़ाना जो है आपकी स्पीड अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और अगर आपकी जो अच्छी स्पीड हो जाएगी तो किन कीज़ पर हमें विशेष ध्यान देना है, कहने मतलब क्या है, जब आप ऑर्डर टाइप करोगे तो आपको पता चल जाएगा ऑटोमेटिक जो हमें किस कीज़ पे जो है ज़्यादातर ध्यान देना और किस चीज़ पे कम ध्यान देना है, ठीक है। तो हमें जो इसमें देखो कीज़ पर विशेष ध्यान देना चाहिए और किन कीज़ पर जो है वो ध्यान कम देना चाहिए। और दूसरी बात, एडिटिंग कैसे करते हैं वो आप सब सीख जाओगे जब आप रोज़ाना जो है 5 से 7 ऑर्डर जो है वो कम से कम वो एडिटिंग करोगे और सीखोगे, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि 2 से 3 ऑर्डर में ही सीख जाते हैं, कहते नहीं है 2 से 3 ऑर्डर में ही आप जो इसमें सीख जाएंगे, इसमें जो ऑर्डर सीख जाएंगे कि हम टाइपिंग कैसे करें और कीज़ आपको जो वो रट जाती हैं, ठीक है। वो आपकी उंगली बहुत फास्ट से चलने लगती है। फिर इसको देखते हैं हम कि ARO की नई वैकेंसी कि आपको कब मिलेगी। बहुत से अच्छे कमेंट कर रहे हैं बार बार कि सर ARO की वैकेंसी कब तक आएगी या नहीं आएगी। मैंने उनसे बता दिया है कि जो है जैसे इसका RO का टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होते ही इसका कम से कम समझ लीजिए अक्टूबर-नवंबर तक आपको ये देखने को मिल जाएंगे। कहने मतलब क्या, ARO की जो नई वैकेंसी हैं वो आपको लास्ट में 2020 के लास्ट का मतलब क्या होता है, कितनी वैकेंसी आएंगी 320 से 355, मतलब ये है 320 से लेके 355 तक 355 तक आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ जो है इसके बीच में जो है वैकेंसी निकलेंगी पक्का, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि हो सकता है कि विंटर वैकेशन से पहले, जब आपका ये हाई कोर्ट का जो विंटर वैकेशन होता है उससे पहले आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाए, क्योंकि इसमें जो है आपको जो वैकेंसी देखने को मिल सकती है, क्योंकि ऐसा है कि मिल सकती नहीं और आई जाएगी गारंटी से, क्योंकि ऐसा बहुत टाइम हो गया इसमें जो है, ठीक है। तो इसलिए जो है इस पर आप विशेष ध्यान दीजिए। इसमें लिखा हुआ है कि वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। और इसमें विंटर वैकेशन से पहले हो सकता है कि दिवाली के बाद भी इसका विज्ञापन आ सकता है, क्योंकि बहुत काम फास्ट चल रहा है। आपने देखा ये अब खंड शिक्षा अधिकारी एग्जाम संडे के दिन और पीछे BEड का एग्जाम हो चुका है, तो बहुत काम फास्ट चल रहा है, ठीक है। इसके बाद जो होता है इसमें RO का टाइपिंग टेस्ट जो होता है वो आपको अगस्त के लास्ट में देखने को मिल सकता है। अगस्त के लास्ट में आपको देखने को मिल सकता है इसका जो है RO का टाइपिंग टेस्ट जो होता है। बहुत सोचे कमेंट से RO की जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब तक हो जाएगी, ठीक है। तो मतलब यही चीज़ बताना चाहता हूँ कि बहुत काम फास्ट चल रहा है ना, और बोर्ड में भी चल रहा है बहुत काम फास्ट। इसका जो RO का ही अब जो नोटिफिकेशन आएगा वो 15 अगस्त के बाद जो है आपको एक नोटिफिकेशन जारी कर देंगे कि इसका एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड आप कर सकते हैं RO का, ठीक है। तो इसमें जो है ये मत सोचिए RO कब आएगा, बस आप टाइपिंग उसमें तैयारी में लग जाइए, ठीक है। तो इसमें जो बस मुझे यही बताना था, और तो कोई इसमें खास नहीं है। अगर किसी को अगर कुछ पूछना तो नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए जो है बस यही चीज़ बतानी थी, है ना। तो ये आपको इसको देखने को मिल जाएगा अगस्त के लास्ट से, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल KD+। थैंक यू वेरी मच।